क्योंकि एक ही चैनल छोटियां वाला चैनल यानी कोई करके रखा छोड़ के रखा नहीं क्योंकि ट्रैक्टर जोड़ा गति बड़ी तेज है वो भी 14 का जो सब तो घट समा लगे और तुझी समाजा नहीं रिकॉर्ड की बनने गल समय की है दूसरी बाबा को हराने वाला भी तैयारी खेच रहे फिर लास्ट मैच ये सुने पर उनके डॉक्टर के भज के पानी की बाल्टी ले जा गिरा वो बचा के पाई वीर बचा के बट के बाहर भी फेरो पानी पाया करो ਇਹ ਪਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਵੀਰੇ ਬਚਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਵੀਰੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਾਣਾ ਬਾਹਰ ਫੜ ਕੇ ਪਾਣੀ ਪਾਓ ਬਈ ਵਾਹ ਬਾਹਰ ਵਧੀਆ ਰਮੀ ਜਿਹੜਾ ਖਿੱਚ ਕੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਭਾਈ ਖਿੱਚ ਕੇ चिट्टा हरा हो गया पर कहने मुंडा पहले उन्होंने खाने वाली गल कर गया तेरे यार मैदान के कुछ भी हो सकता है तीर कमान के कुछ भी हो सकता फोन कमान तक कुछ भी हो सकता कुछ भी हो सकता समा भजया फिरदा पर समा बड़ा वधिया चल रहा ट्रैक्टर का क्योंकि घड़ी वाल निगाह मारो एलईडी के नेड़े तेड़े फिरदा एलईडी के जो नेड़े तेड़े फिरदा ट्रैक्टर हाले तक पर भाई जोड़ा दूजे गेड़े में पोल है फुटबाल वाला उत्थे आके गल बनदी अपनी ਇਹਦੇ ਕੰਮ ਔਖਾ ਬਣਦਾ ਹੁਣ ਅਰੇ ਤਾਂ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 सवाल क्या 2 मिनट 20 साइड सामने बोल रहा सवाल क्या